friends, as part of Next Advisors, it gives me immense pleasure to see you all present here today to celebrate the first anniversary of Next Advisors. We already have the chief guest for our inauguration, Mr. Pankaj Razdan, the Group Deputy CEO of Aditya Birla Financial Services, who will light the lamp and set off the event. Welcome, Pankaj. Who is the latest and youngest? Mr. Nikhil Nayak, please, you have been requested specifically by Mr. Razdan. We are all set to begin our proceedings with a key address by Mr. Pankaj Razdan, a name which needs no introduction. Part of the core think tank and responsible for strategy and operationalizing Aditya Birla Group's rapid growth in the financial services business. Join me in welcoming Sri Pankaj Razdan, the Group Deputy CEO of Aditya Birla Services. Pankaj. Good morning, everyone. I'm really very pleased and very happy to be here because मेरे बहुत सारे पुराने दोस्त हैं. मैं I was telling somebody outside that कोई पूछ रहा था मैं क्या बोलूँगा. मतलब आप क्या बोलूँगा यहाँ जितना भी आदमी सोचे बोल नहीं सकता. जो निकलेगा दिल से निकलेगा आप. Because मेरे लाइफ का जो सबसे अच्छा टाइम था. I was telling people out on the table that 15 years of my life where I've learned. Many people sitting in this room who are my partners. Not that they are not my partners today, but unfortunately, we don't meet as often what we used to meet earlier. So my job is not here to be a good orator or give you some leadership gyan, because all you people, if you have reached this place, obviously you have done something far better in life than people like me who are still working right now. So to be an entrepreneur is not a simple thing. To me, I think most exceptional quality of any individual is to think and be of its own. ये आज से नहीं राजा महाराजाओं के ज़माने से चला आ रहा है. तो आई थिंक यू गाइज इंडिविजुअली हैव डन अ फैबुलस जॉब टू टेक समथिंग इन लाइफ टू बी ऑफ योर ओन. आई थिंक दैट्स अ डेस्टिनी इज योर ओन एंड यू डोंट डिपेंड ऑन एनीबडी एल्स. आई कैन से दिस, आई कैन वाउच फॉर दिस बिकॉज आई स्टार्टेड माई करियर एज एन एंटरप्रेन्योर. लॉट ऑफ पीपल बिकम एंटरप्रेन्योर इन लाइफ वेरी लेटर, बट मैंने अपना करियर एंटरप्रेन्योर से शुरू किया था. जब मैं स्टार्ट किया वैन अ वेरी यंग एज वैन आई पास आउट माई इंजीनियरिंग, एवरीबडी यूज़ टू लुक फॉर अ जॉब. आई थिंक समहाउ आई डिसाइडेड दैट आई डोंट वांट टू बी एन इंजीनियर.
and I started to be a stock market broker. So that's why, so I can understand the feeling of being an entrepreneur. The only one thing which I learned after being an entrepreneur big was that whether I do business of my own or whether I work for somebody, my DNA should not get changed. I think the only way you can feel happiness, I don't call success in terms of money, power, getting position in an organization. I think what you get happiness by doing is only when you work as an entrepreneur. So I think each one of you, when you go back home and sleep in the night, what satisfaction you have of changing so many lives. That's what the opportunity in entrepreneur gets it. कि आपके हाथ में वो है जो बाकी बहुत सारे लोगों के हाथ में नहीं होता टू चेंज द लाइव्स ऑफ मेनी पीपल हु कम एंड इंटरेक्ट विद यू. आई डोंट हैव एनी स्पेसिफिक टॉपिक. हेलो, इतनी आवाज खराब है क्या मेरी यार? ठीक है, अभी भी मतलब उम्र के साथ आवाज खत्म नहीं हुई है थोड़ी सी, तो यहां मेरी उम्र कोई पूछेगा नहीं. मैंने गलती से बोल दिया, मैं 15-20 साल से काम कर रहा हूं, वैसे इतना बड़ा नहीं उम्र में, मैं बहुत छोटी उम्र में चाइल्ड लेबर शुरू किया था, किसने बताया मुझे यहां पर. So I'm not here to give you big tips in life, but I thought in the journey of my life, if you want, Anirudh was asking me to speak about it. I said, I can just, you know, talk to you a little bit on that. But I think before that, I wanted to show something very interesting in life, because we live in a world which is full of jungle. We live in a world which is full of competition. I thought, let's start and break the ice with something very interesting. Yeh humare regulation sarika hai, jab ummeed karo to kuch nahi aata hai, jab nahi bola chalo ho jayega. Aaj tak jab bhi aapne socha ki regulation acha ho, kabhi hua aaj tak? कोई बात नहीं, स्पीक टू यू अबाउट इट. सो आई थिंक आई हैव अ वेरी डिफरेंट फेजेस इन माई लाइफ एंड लार्ज पार्ट ऑफ माई फेजेस वेदर इन और एज एन एंटरप्रेन्योर और आउटसाइड आई हैव लिव्ड लाइक एन एंटरप्रेन्योर. सो देयर आर मेनी डिफिकल्टीज इन द फर्स्ट 5 इयर्स ऑफ माई लाइफ एज एन एंटरप्रेन्योर. देयर आर मेनी मोर डिफिकल्टीज इन द नेक्स्ट 5 इयर्स ऑफ माई करियर एंड द नेक्स्ट 5 ईयर ऑफ करियर. उसके आगे का नहीं बताऊंगा, तो आप लोग को मेरी एग्जैक्ट नंबर ऑफ ईयर्स पता लग जाएंगे. पर मैं ये बताना चाहता था कि हर डिफिकल्टी में एक अपॉर्चुनिटी भी होती है. एंड द रीजन ऑफ सेइंग दिस थिंग वाज बिकॉज आई थिंक टुडे वी आर पासिंग थ्रू अ वेरी टफ टाइम. सो इट इज आवर चॉइस टू गो एंड लुक एट वेदर दिस टाइम्स आर टफ और देयर इज एन अपॉर्चुनिटी. सम टाइम बैक हमारा आदित्य बिरला फाइनेंशियल सर्विसेज का डे था, मैं उनसे भी शेयर करा था अभी. व्हेन समबडी आस्क्ड मी देन टू गो एंड स्पीक, आई हैड नो वर्ड्स, बट द ओनली वर्ड्स आई कुड रियली टॉक अबाउट दिस थिंग ओनली बिकॉज वी आर नॉट द ओनली वन इन द वर्ल्ड विच आर फेसिंग डिफिकल्टी. तो जब मैंने पहले 5 साल में शुरू किया था अपना करियर, आप जानते हैं मिस्टर बंसाली जी, आपको पता होगा, काफ़ी लोगों को पता होगा जो मुझे पुराने ज़माने से जानते हैं, मैं अपने आप को स्टॉक ब्रोकर बना के आया था जस्ट बिफोर द हर्षद मेहता स्कैम. सो छोटी सी उम्र, 20-22 साल की उम्र में इंजीनियरिंग पढ़ के आओ, आपको पैसा कंपनी में टाटा में काम करता था, महीने का 5,000 पगार मिलती थी और यहाँ 5,000 रुपये रोज की दलाली होती थी. तो आदमी का दिमाग ही खराब हो जाता है कि बॉस दिस इज लाइफ, यू कांट गो रॉन्ग इन लाइफ, यू सडनली स्टार्ट फीलिंग यू हैव अराइव्ड, यू नो एवरीथिंग. आप 10 चीज़ कर दो, 10 में से 9 चीज़ राइट जाती, देन यू थिंक यू आर द मोस्ट इंटेलिजेंट वन. सो आई थिंक ये उस समय दिमाग में नहीं आया एज एन एंटरप्रेन्योर करते हो. जो पहले 5 साल में से मैंने शुरू किया, 6 महीने में इतना अच्छा काम हुआ, पर उसके बाद में स्कैम आ गया. जब मेरा स्कैम आया, उस दिन से मैंने सीखा कि एक एंटरप्रेन्योर की लाइफ क्या होती है. बिकॉज मेरे पास जब स्कैम हुआ, पूरा बर्बाद हो गया, 1 रुपये नहीं था. आई वॉज कम्प्लीटली डाउन इन डम्स, आई वॉज इन डेट इन करोड़ ऑफ रुपीज़ की मेरे पूरे खानदान की प्रॉपर्टी बेचता, तो भी मेरे पास उतना पैसा नहीं था. तो क्या करे आदमी उस समय आके, आदमी के पास ये पहली बार एक एंटरप्रेन्योर के साथ नहीं होता. मतलब आप लोग बैठे होंगे, आपके लाइफ में कहीं ना कहीं किसी का 10 लाख, किसी का 10 करोड़, किसी का अच्छा, हर एक की लाइफ में आता है. आई थिंक वही एंटरप्रेन्योर ऊपर जाता है जिसके अंदर सेल्फ बिलीफ सबसे ज़्यादा होता है, और ये एक टेस्ट होता है हर एंटरप्रेन्योर का. और भगवान उसी को तकलीफ देता है जिसके अंदर हैसियत हो उसको झेलने की, और हर एंटरप्रेन्योर में होती ही है. अगर आपने 15 साल तक यहाँ पर आ गए, तो ये सेबी का न्यू डायरेक्शन, ये कस्टमर के प्रॉब्लम, कॉम्पिटिशन का प्रॉब्लम, ये आई थिंक यू हैव टू इग्नोर ऑल ऑफ देम. आई कैन टेल यू फ्रॉम माई पर्सनल एक्सपीरियंस, दैट टाइम आई रीच्ड अ स्टेज वेयर आई नेवर यूज टू हैव इवन 50 पैसा टू गो एंड टेक अ बस. I used to walk kilometers by kilometers to do it. But I thought only one thing in my life. I went back to every single customer. तो मेरी दो चीज़ें उसमें दिमाग में आई कि यार ये कस्टमर मेरे को आज भी क्यों सपोर्ट कर रहे हैं. मेरे पास चॉइस तो थी, भाग जाता मैं. चॉइस थी, कई लोगों ने, आई डोंट नो वेदर यू रिमेंबर, 92 मैक्सिम नंबर ऑफ यूथ सुसाइड्स हैपन इन बॉम्बे ओनली इन 1992 आफ्टर हर्षद स्कैम. रोज दो आदमी बिल्डिंग से कूद जाते थे जाके स्टॉक एक्सचेंज के. क्या करें लोग, मतलब मिडिल क्लास पीपल, एस्पायरिंग पीपल, इतना तो लोगों ने सोचा भी नहीं था रुपये क्या होता है. अभी इंडिया की GDP उस समय तो $100 बिलियन की होती थी. तो यू कैन इमेजिन द काइंड ऑफ शॉक. बट आई लर्न टू वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स, आई डोंट नो फॉर व्हाट, बट आई वेंट बैक टू एवरी सिंगल कस्टमर ऑफ माइन. वो मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट लर्निंग थी, जो आज तक ना कोई मैनेजमेंट स्कूल, ना इंजीनियरिंग स्कूल, ना कोई एजुकेशन दे पाया मुझे. मैं हर कस्टमर के पास गया और हर कस्टमर को बोला, बॉस मेरे साथ बहुत खराब हो गया, ये मैं तो आप लोग के साथ अच्छा किया था,
आपका जो भी पैसा मुझे अगर देना है उससे मैं सेटलमेंट में बड़ी प्रॉब्लम है, मैं आपको एक एक पैसा करके दूंगा, बट यू हैव टू ट्रस्ट मी एंड यू हैव टू ट्रस्ट मी एंड ट्रस्ट डजंट कम ओवरनाइट, लेट मी टेल यू दैट ऑल्सो, इट डजंट कम. जिस दिन आप पहले दिन ऐसा सबको बोलते ना ट्रस्ट मी, उस दिन सामने वाला ट्रस्ट बनना बंद कर देता है कि आपने जहां वर्ड ट्रस्ट कर लिया. ट्रस्ट इज ऑल अबाउट व्हाट एनीबॉडी एक्सपीरियंसेस विद यू. उसकी एक्सपेक्टेशन से नहीं होता, आपने बोल दिया तो कोई कर देगा. बोल के तो सबको आया, सबने राइट ऑफ कर दिया कि चलो ये एक और बंदा आया जो निकल के भाग के चला जाएगा. तो आई थिंक दो चीज सीखा. नंबर वन कि आदमी में लाइफ में रिस्क समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है एज एन इंडिपेंडेंट एज एन एंटरप्रेन्योर. वो सबसे लास्ट समझते हैं हम लाइफ के अंदर. अब रिस्क बहुत तरीके होते हैं, बिकॉज अगर मैं थोड़ा भी सोचा होता तो आई वुड हैव नेवर बिल्ट अ बिजनेस कि जहां मुझे लेना था वहां ले नहीं पाया, जहां देना था वहां देने को तैयार हो गया अंदर. तो रिस्क ही नहीं समझा, पूरा उठ गया, बर्बाद हो गया था. सेकेंड आई लर्न की स्लोली व्हेन आई स्टार्टेड वर्किंग हार्ड आई गॉट अ जॉब. आई वेंट टू कार्वी, आई सेड बॉस यू हैव आई डोंट वांट तनखा, आई विल डू बिजनेस फॉर यू, गिव मी सम प्रॉफिट्स, ब्ला ब्ला, आई कुड मैनेज टू डू समथिंग विद देम. व्हाट एवर आई डिड इट, आई स्टार्टेड मेकिंग मनी अगेन इन लाइफ. पर आप विश्वास नहीं करोगे, एक एक वो कस्टमर, आप लोगों ने बहुत सारे लोगों ने मेरे साथ 93, 94, 95 में बिजनेस किया है. निखिल के फादर होते थे, वो काफ़ी लोग होते थे अंदर, अनिरुद्ध वॉज देयर, अनिरुद्ध केम लिटिल लेटर, बट वो पुरानी गैंग है. आई वोंट नेम देम, सम ऑफ देम आर हियर, सम ऑफ देम आर नॉट हियर. पर एक एक कस्टमर करके एक से दो साल के अंदर सारे कस्टमर वापस आ गए. और वो मुझे आज तक समझ में नहीं आता था टिल सम टाइम बैक कि भाई ये वापस क्यों, व्हाई दे स्टार्टेड ट्रस्टिंग मी. नाउ आई रियलाइज ट्रस्ट इज नॉट बिकॉज आई टोल्ड देम आई गिव देम द मनी, इट इज ऑल अबाउट देयर एक्सपीरियंस. अगर आपसे कस्टमर एक्सपीरियंस करता है ट्रस्ट का, बोलने से नहीं, ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, आई थिंक दे कस्टमर केम बैक टू मी एंड सपोर्टेड ऑल माई लाइफ. आई थिंक दैट वॉज द बिगेस्ट लर्निंग इन द फर्स्ट 5 years ऑफ माई लाइफ. नेक्स्ट 5 years ऑफ माई लाइफ ह्यूज डिफिकल्टी. आई जॉइंड अ बिजनेस, अगर किसी को आप फोन कर दो ना, बोलते थे डॉग्स एंड सेल्स मैन नॉट अलाउड और थर्ड म्यूचुअल फंड सेल्स पीपल नॉट अलाउड. किसी की ऑफिस में जाओ तो ऑनेस्टली 97, 98 में म्यूचुअल फंड का नाम लेना ही तबाही था उस समय. अगर आपको किसी को फोन करो आप म्यूचुअल फंड से हो तो आपसे कोई बात भी नहीं करता था अंदर. सो आई थिंक दैट वॉज अ टेरिबल टाइम. वी एक्चुअली लुक्ड एट एज एन अपॉर्चुनिटी. आई से सच अ टेरिबल टाइम, दे आर 14 प्लेयर्स में तो 13 प्लेयर को काम, मतलब सब तकलीफ ही रोज, एवरी डे पीपल इज टू कम बैक एंड से यार ये प्रॉब्लम या वो प्रॉब्लम है. ऐसा दैट इज द बेस्ट अपॉर्चुनिटी इन लाइफ. सो फाइंडिंग अपॉर्चुनिटी इन एडवर्सिटी इज वॉट एन एंटरप्रेन्योर हैज टू लुक थ्रू. यू हैव टू थिंक डिफरेंट. तो दो माइंड सेट मैंने सीखे लाइफ के अंदर. आदमी अगर अपने आप को सक्सीड करना है, अपने आप को अच्छा करना है, तो दो माइंड सेट होते हैं. एक तो यार इतनी प्रॉब्लम है, रेगुलेशन खराब है, कॉम्पिटिशन खराब है, वो बड़ा बैंक है, ये ब्रोकर, उसके पास पैसा है, इसके पास एजुकेशन है, उसके पास ऑफिस है, मेरे पास नहीं है. ये विक्टिम माइंड सेट है. आप सुबह से शाम तक कंप्लेंट करो, आपको सोल्यूशन ही नहीं मिलेगा अंदर. दूसरा प्रॉब्लम है मैं कैसे कॉन्ट्रीब्यूट करूँ. यार मेरा अल्टीमेटली रिलेशनशिप तो कस्टमर से है, क्योंकि लाइफ में आप प्रोडक्ट कॉपी कर सकते हो, ऑफिस कॉपी कर सकते हो, टेक्नोलॉजी कर सकते हो, रिलेशनशिप कभी कॉपी नहीं कर सकते आप. हर चीज़ कॉपी होती है लाइफ के अंदर, हर चीज़ का फोटो कॉपी आ रहा है. आप कर सकते हो कभी रिलेशनशिप कॉपी, कभी नहीं. ये लाइफ की बहुत बड़ी लर्निंग थी मेरी कि आप जो मर्जी, बिकॉज जो मैंने प्रोडक्ट बनाया कॉम्पिटिशन ने बनाया, मैंने पैसा ज़्यादा दे दिया सामने ने पैसा दे दिया, पर जो रिलेशनशिप था वो कभी कॉपी नहीं हो सकता. पर ये रिलेशनशिप क्या होता है? रिलेशनशिप नहीं कि आप मुझे अच्छा लगते हैं, मैं आपको अच्छा लगता हूँ. रिलेशनशिप इज ऑलवेज टू वे. फर्स्ट यू हैव टू एंश्योर दैट यू ट्रस्ट मी, देन देयर इज अ रिलेशनशिप. इट इज ऑल्सो नॉट इमीडिएट बेनिफिट. यू ट्रस्ट बिकॉज आपको मालूम है पैसा कमाओ नहीं कमाओ, ये आदमी का इंटेंशन गलत नहीं है, ये मेरे लिए अच्छे काम करता हूँ. दैट वॉज अ वेरी बिग लर्निंग फॉर मी. सो आई थिंक एज एन एंटरप्रेन्योर व्हाट आई लर्न वॉज टू बिल्ड ट्रस्ट विच वॉज नॉन रिप्लेकेबल. आप हर चीज़ कॉपी कर लोगे मेरे से, पर ट्रस्ट कहाँ से, ट्रस्ट नहीं कॉपी कर सकते हो, रिलेशनशिप नहीं कॉपी कर सकते हो. सो आई थिंक जो 5 years में ये सीखा, और उसके बाद में देखा कि अगर जब बिजनेस बड़ा कर रहा था, जब वी आर वर्किंग इन पोटेंशियल आईसीआई, द ओनली वे यू कैन वर्क बिग इज बिल्डिंग अलायंसेस. यू कैन नॉट बिल्ड अ बिजनेस ऑल अलोन. द वर्ल्ड हैज चेंज, द वर्ल्ड इज मच बिगर कॉम्पिटिशन. आपका कॉम्पिटिशन जो अपना छोटे से एरिया में छोटे से एक आउटफिट के साथ नहीं है, आपका एवरी होल ग्लोबल वर्ल्ड इज अ कॉम्पिटिशन. तो हाउ डू बिल्ड अलायंसेज? सो आई थिंक दैट वॉज अ बिग थिंग टू बिल्ड पार्टनरशिप. टू मी आई थिंक द फर्स्ट स्टेप ऑफ दिस नेक्स्ट एडवाइजर टू बिल्ड अ प्लेटफॉर्म टू क्रिएट रिलेशनशिप टू बिल्ड अलायंसेज, दिस इज नथिंग बट एन अलायंस फोरम. आई थिंक इट्स अ वेरी सॉलिड फाउंडेशन यू गाइज हैव डन इट. व्हेन अनिरुद्ध स्पोक टू मी एंड निखिल केम टू मी, आई सेड क्लोज योर आईज एंड जस्ट गो अहेड एंड डू इट, बिकॉज एक आदमी जो नहीं कर सकता 50 आदमी कर सकता है. कलेक्टिव इंटेलिजेंस इज वन विच नोबडी कैन डिटर. और मैं लाइफ में हमेशा उसमें चलता हूँ, बिकॉज एक आदमी कभी होशियार हो ही नहीं सकता. भगवान ने हर आदमी को अपनी एक कैपेबिलिटी स्किल सेट दिया. अगर ये सोचे कि एक आदमी मैं आके खड़ा हो जाऊँ, मेरे कंपनी में अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली हुअर रिमेन्स एट द टॉप गेट्स द बेनिफिट. बट जब मैं अगर प्रोडेंशियल आइसिस में काम करता था, मेरे साथ था ये नवीन तिवारी, कल्पेन पारेख, राहुल पारेख, मैं 99% ऑफ द वर्क वीज टू बी डन बाई दिस पीपल. इट इज ऑलवेज अ कलेक्टिव इंटेलिजेंस. एक आदमी सोच ही नहीं सकता. 10 बुद्धि एक बुद्धि से हमेशा ज्यादा होती है, अगर रावण की नहीं हो तो. रावण की हो तो थोड़ी डेंजरस होता है, बट तो 10 बुद्धि का इस्तेमाल. तो आई थिंक दिस नेक्स्ट एडवाइसेज अलाउज यू टू कम